The Knowledge School, Kite Campus, Class 7, Subject Science, Lecture Number 15. Chapter Number 3, The Human Transport System. Short question. Question number 1. What is the main job of the circulatory system? Answer. The circulatory system transport wanted chemicals and waste chemicals around the body. बॉडी में जितने भी वांटेड और वेस्ट केमिकल्स ने ट्रांसपोर्ट होना होता है उन्हें सर्कुलेटरी सिस्टम ट्रांसपोर्ट करता है फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. क्वेश्चन नंबर 2. हाउ मच ब्लड इज देयर इन द बॉडी ऑफ एन अडल्ट ह्यूमन बीइंग. द बॉडी ऑफ एन अडल्ट कंटेन्स अबाउट 5 लीटर्स ऑफ ब्लड. क्वेश्चन नंबर 3. व्हाट आर द 4 पार्ट्स ऑफ द ब्लड. ब्लड कंसिस्ट ऑफ 4 मेन पार्ट्स. रेड ब्लड सेल्स, व्हाइट ब्लड सेल्स, प्लेटलेट्स, प्लाज्मा. क्वेश्चन नंबर 4. What does hemoglobin do in the body? Answer. Hemoglobin is a protein combined with iron and it is what lets the red blood cells carry oxygen. Hemoglobin एक protein है जो iron के साथ मिलकर oxygen को carry करती है throughout the body. Question number 5. Why does lack of iron in the diet sometimes lead to anemia? Lack of iron in the diet sometimes lead to anemia. Because iron is an important part of hemoglobin, the oxygen-carrying substance in the red blood cells. Hemoglobin का function ये होता है कि ये iron के साथ मिलकर oxygen को carry करती है. अगर हमारी body में iron की amount कम हो जाए, तो hemoglobin iron के साथ combine नहीं कर सकेगी, जिसकी वजह से वो oxygen को carry नहीं कर सकेगी. That's why the lack of iron in the diet sometimes leads to anemia. Question number 6. Why does blood spurt out of a damaged artery? Answer. Blood spurt out of a damaged artery because the blood in the arteries is under high pressure. अगर artery पे कोई cut लग जाए तो वहां से blood बहुत तेजी से move होता है, जिसकी reason ये है कि arteries में blood बहुत pressure के साथ move कर रहा होता है, तो इस वजह से अगर damaged artery में से blood बहुत तेजी से बहुत pressure के साथ remove होता है. Long question, question number 1. Why is it not correct to say that all arteries carry oxygenated blood and all veins carry deoxygenated blood? Answer. All of the arteries carry blood which is oxygenated except for the pulmonary artery which carries deoxygenated blood from the heart to the lungs. जितनी भी arteries होती हैं वो oxygenated blood carry करती हैं. Oxygenated blood जिसके अंदर oxygen present होती है, except for the pulmonary artery. Pulmonary artery में deoxygenated blood present होता है. इसकी reason ये है कि pulmonary arteries blood को हार्ट से लंग्स की तरफ ट्रांसफर करती है, और जो ब्लड लंग्स की तरफ जाता है उसके अंदर ऑक्सीजन की अमाउंट बहुत कम होती है और कार्बन डाइऑक्साइड की अमाउंट ज्यादा होती है. ऑल ऑफ द वेन्स कैरी ब्लड व्हिच हैज गिवन अप इट्स ऑक्सीजन एक्सेप्ट फॉर द पल्मोनरी वेन व्हिच कैरीज ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम द लंग्स टू द हार्ट. सारी वेन्स डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती हैं एक्सेप्ट फॉर द पल्मोनरी वेन. पल्मोनरी वेन वो वेन होती है जो ब्लड को लंग्स से हार्ट की तरफ लेकर आती है. जो ब्लड लंग्स से आ रहा होता है उसके अंदर ऑक्सीजन की अमाउंट ज्यादा होती है, क्योंकि ब्लड लंग्स में ऑक्सीजन को अब्सॉर्ब करता है और कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव करता है. तो जो ब्लड लंग्स से आ रहा होता है उसके अंदर ऑक्सीजन की अमाउंट ज्यादा होती है, मींस ऑक्सीजनेटेड ब्लड. और जो ब्लड पूरी बॉडी से ट्रांसपोर्ट होकर आ रहा होता है उसके अंदर ऑक्सीजन की अमाउंट कम होती है, जिसे हम डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं. क्वेश्चन नंबर 2. हाउ डू वेन्स डिफर फ्रॉम आर्टरीज एंड कैपिलरीज इन देयर स्ट्रक्चर एंड फंक्शन. आर्टरीज कैरी ब्लड फ्रॉम द हार्ट, have thick walls of muscles and elastic fibers, walls present only where arteries leave the heart, blood flow in pulses, blood is under high pressure. Capillaries link arteries to veins, walls are one cell thick, no walls, blood flows steadily, blood pressure changes. Veins carry blood to the heart, fairly thick wall which contains some elastic fibers, walls in the long veins of the arms and legs. ब्लड फ्लो स्टेडिली, ब्लड इज अंडर लो प्रेशर. ब्लड वेसल जो हार्ट से ब्लड को कैरी करती है उसे आर्टरी कहते हैं, और जो ब्लड वेसल हार्ट में ब्लड एंटर करती है उसे हम वेन्स कहते हैं. और ब्लड कैपिलरीज आर्टरीज और वेन्स को कनेक्ट करती हैं. आर्टरीज की थिक वॉल होती है, इलास्टिक फाइबर प्रेजेंट होते हैं. कैपिलरीज की वॉल बहुत थिन होती है और वेन्स की वॉल भी थिक होती है. आर्टरीज में वॉल प्रेजेंट होता है जस्ट वहां पर जब वो हार्ट से लीव कर रही होती है. कैपिलरीज में कोई वॉल प्रेजेंट नहीं होता. आर्म और लेग्स की वेन में वॉल्व प्रेजेंट होता है टू प्रिवेंट दी बैक फ्लो ऑफ ब्लड. आर्टरीज में ब्लड प्रेशर के साथ मूव कर रहा होता है, बट कैपिलरीज और वेन में ब्लड लो स्पीड के साथ मूव कर रहा होता है, क्योंकि आर्टरीज में ब्लड प्रेशर ज्यादा होता है और वेन्स और कैपिलरीज में ब्लड प्रेशर लो होता है. क्वेश्चन नंबर 3. व्हाट आर वेरिकोज वेन्स, व्हाट कॉजेज देयर डेवलपमेंट. आंसर. वेरिकोज वेन्स आर कॉज्ड व्हेन द वॉल्स इन द वेन्स ऑफ द लेग्स डू नॉट वर्क प्रॉपर्ली. द वेन्स स्वेल एंड बिकम वेरिकोज वेन्स. इन बैड केसेस अ वेन मे हैव टू बी टेकन आउट ऑफ द लेग. अदर हेल्दी वेन्स आर देन जॉइंड अप बाय सर्जन टू कैरी ब्लड अप द लेग.
लेग्स में वॉल प्रेजेंट होते हैं जिनका फंक्शन ये होता है कि ब्लड के बैक फ्लो को रोक सके। अगर ये वॉल प्रॉपरली फंक्शन नहीं करते तो वेन्स स्वेल हो जाती हैं एंड दीज वेन्स आर कॉल्ड वेरिकोस वेन। बैड केसेस में सर्जरी के थ्रू इन वेन्स को रिमूव किया जाता है और इसकी जगह पर हेल्दी वेन को ज्वाइन किया जाता है बाय सर्जन। फिल इन द ब्लैंक्स, द ब्लड इज अ लिक्विड टिश्यू विच कंसिस्ट ऑफ रेड ब्लड सेल्स, व्हाइट ब्लड सेल्स, प्लेटलेट्स एंड प्लाज्मा। व्हाइट ब्लड सेल्स इनगल्फ जर्म्स विच गेट इनटू बॉडी एंड ऑल्सो प्रोड्यूस एंटीबॉडीज। अगर हमारी बॉडी में कोई जर्म्स एंटर हो गए हैं तो व्हाइट ब्लड सेल्स उनको इनगल्फ कर लेते हैं, ईट कर लेते हैं और एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करते हैं ताकि हमारी बॉडी फाइट कर सके अगेंस्ट दी डिजीज। प्लेटलेट्स हेल्प द ब्लड टू क्लोट एंड स्टॉप ब्लीडिंग। अगर हमारी बॉडी में कोई कट लग जाता है तो प्लेटलेट्स वहां पर ब्लड क्लोट बना देते हैं ताकि ब्लड रिमूव ना हो सके। क्लोट ब्लड की सॉलिड फॉर्म को कहते हैं। द हार्ट इज अ मस्कुलर पंप विच सर्कुलेट्स द ब्लड अराउंड द बॉडी। हार्ट का फंक्शन ये होता है कि हमारी बॉडी में ब्लड को सर्कुलेट करता है। हार्ट मस्कुलर पंप है, मीन के इसके अंदर मसल्स प्रेजेंट होते हैं। ब्लड गोज थ्रू द हार्ट ट्वाइस इन वन कम्प्लीट सर्कुलेशन ऑफ द बॉडी। ब्लड की कम्प्लीट सर्कुलेशन में हार्ट ब्लड में से टू टाइम्स पास करता है। आर्टरीज कैरी ब्लड अवे फ्रॉम द हार्ट। आर्टरीज का फंक्शन ये होता है कि ये ब्लड को हार्ट से कैरी करती हैं और पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट करती हैं। व्हेन ब्लड रीचेस द सेल, आर्टरीज डिवाइड इनटू मिलियंस ऑफ थिन वॉल्ड कैपिलरीज। सेल्स का साइज बहुत ज्यादा स्मॉल होता है, इस वजह से जब आर्टरीज सेल्स तक पहुंचती हैं तो वो डिवाइड हो जाती है इनटू मिलियंस ऑफ थिन वॉल्ड कैपिलरीज। द कैपिलरीज ज्वाइन टूगेदर टू फॉर्म वेन्स विच कैरी ब्लड बैक टू द हार्ट। आर्टरीज जो कैपिलरीज में डिवाइड हुई थी, अब ये कैपिलरी द्वारा ज्वाइन होकर वेन्स बनाती हैं और ब्लड को वापस हार्ट में लेकर जाती हैं। वेन्स हैव वॉल्स टू स्टॉप द बैक फ्लो ऑफ ब्लड। ब्लड के बैक फ्लो को रोकने के लिए वेन्स में वॉल्स प्रेजेंट होते हैं। द ब्लड प्रिवेंट्स इन्फेक्शन बाय हीलिंग वाउंड्स एंड डिस्ट्रॉइंग इन्वेडिंग जर्म्स। जब बॉडी में कोई कट लग जाता है तो वहां पर ब्लड क्लोट बच जाता है, जिसका फंक्शन ये होता है कि वाउंड्स को फिलअप कर देता है और जर्म्स को डिस्ट्रॉय कर देता है। द एट्री आर कनेक्टेड टू द वेंट्रिकल्स बाय वॉल्स। एट्री और वेंट्रिकल्स वॉल्व के थ्रू कनेक्ट होते हैं। न्यू रेड ब्लड सेल्स आर मेड इन द बोन मैरो। इन 1 मिलीमीटर क्यूब ऑफ ब्लड देयर मे बी 5 मिलियन रेड ब्लड सेल्स। इन 1 मिलीमीटर क्यूब ऑफ ब्लड देयर आर अबाउट 6,000 व्हाइट ब्लड सेल्स। द लिक्विड पार्ट ऑफ द ब्लड इज कॉल्ड प्लाज्मा। ब्लड के लिक्विड पार्ट को प्लाज्मा कहते हैं, जिसके अंदर व्हाइट ब्लड सेल, रेड ब्लड सेल्स, प्लेटलेट्स प्रेजेंट होते हैं। फिब्रिनोजेन हेल्प द ब्लड टू क्लॉट सो सीलिंग अप अ वाउंड। फिब्रोजिन प्रोटीन है जिसका फंक्शन ये होता है कि ब्लड क्लोट करने में हेल्प करती है। आ हीमोफीलिया कैन नॉट मेक दी केमिकल्स नीडेड टू मेक दी ब्लड क्लोट एंड हील वाउंड्स। हीमोफीलिक ऐसे पेशेंट को कहते हैं जिनके अंदर ऐसे केमिकल प्रोड्यूस नहीं हो रहे होते ब्लड में जो ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करते हैं। एंटीबॉडीज किल जर्म्स एंड चेंज द पॉइजनस केमिकल्स प्रोड्यूस बाय जर्म्स इनटू हार्मलेस सब्सटेंसेस। व्हाइट ब्लड सेल्स एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करते हैं जिनका फंक्शन ये होता है कि जर्म्स को किल करते हैं और पॉइजनस सब्सटेंसेस को हार्मलेस सब्सटेंसेस में कन्वर्ट करते हैं। थ्रोम्बोसिस इज अ क्लोट और लंप ऑफ ब्लड प्रोटीन एंड ब्लड सेल्स इन साइड अ ब्लड वेसल्स। अगर किसी ब्लड वेसल्स के अंदर ब्लड क्लोट फॉर्म हो जाए तो उस डिजीज को हम थ्रोम्बोसिस कहते हैं। द कोरोनरी आर्टरीज सप्लाई द हार्ट मसल्स विद फूड एंड ऑक्सीजन। कोरोनरी आर्टरीज का फंक्शन ये होता है कि हार्ट मसल को फूड और ऑक्सीजन प्रोवाइड करती हैं। द पेसमेकर इज अ ग्रुप ऑफ सेल्स इन द राइट एट्रियम ऑफ द हार्ट। हार्ट के राइट एट्रियम में ग्रुप ऑफ सेल्स प्रेजेंट होते हैं जिसे पेसमेकर कहते हैं, जिसका फंक्शन ये होता है कि ये इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है जो हार्ट को पंप करने में हेल्प करता है। लास्ट वन इज द पेनक्रियास प्रोड्यूस हार्मोन इंसुलिन विच हेल्प्स टू कंट्रोल द लेवल ऑफ ग्लूकोज इन द बॉडी। हमारी बॉडी में ग्लूकोज लेवल को मेंटेन रखने के लिए पेनक्रियाज एक हार्मोन प्रोड्यूस करता है जिसे हम कहते हैं इंसुलिन। डायग्राम्स, द हार्ट इज फॉर ड्रॉ, पेज नंबर 19। अ सिंप्लीफाइड डायग्राम ऑफ द सर्कुलेशन ऑफ ब्लड अराउंड द बॉडी, पेज नंबर 21 इज फॉर लेबलिंग।